तोड़ के, ओ दिल तोड़ के हंसती हूँ मेरा भाई। हैशटैग भारद्वाज इन द चैट। सागर भारद्वाज को एक और हैशटैग भाई फटाफट। वफाएं मेरी याद करोगी ओ दिल लेना तोड़ पड़ेगा सामने में लोग। लेना पड़ेगा। मैं आ रहा हूँ तुम्हारे पे 9mm चाहिए। इन पे चलना, इन पे चलना। मैंने हाँ I यही got तो supplies. इसको ग्राउंड फ्लोर से चलो सब, टॉक्सिक एडीएस नीचे से, दियो। ऊपर से नहीं। क्लोज कर रहा हूँ। इतनी गोली पड़ी है 9mm भाई, ये बंदा लूटेगा नहीं, बहन चो बोलता रहेगा बस। अरे पाजी उधर बंदे आ गए, पूरी स्क्वाड आ गई उधर। तो नजदीक ही आ रहे हैं। और इस पे घुसना पड़ेगा ना। है अपने ऊपर भी। ठीक है।